सभी भाइयों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। मैं आप बताना चाहूँगा आप सभी को अपने देसी नुस्खे के बारे में। और किसी भाई को सर्दी की वजह से खांसी हो जाती है या जुखाम हो जाता है, तो पुरानी से पुरानी खांसी है तो वो जाती नहीं है, तो उसके लिए हमने एक रामबाण बनाया है। बिल्कुल देसी नुस्खा है और काफ़ी लोगों ने यूज भी किया है और काफ़ी लोगों को काफ़ी लाभ भी हुआ है। तो आप सभी को मैं बताना चाहूँगा अपने देसी नुस्खे के बारे में। चलो स्टार्ट करते हैं अपने देसी नुस्खे को, बताते हैं सभी भाइयों को। हाँ, और एक बात और सभी भाइयों से निवेदन है कि हमारे वीडियो को ज़रूर देखें, लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट्स करके हमें बताएं कि आपको हमारी दवाई या औषधियों से कुछ लाभ हुआ या नहीं। तो चलो बताते हैं देसी नुस्खे के बारे में। भाइयों, देसी नुस्खा है अपना जामफल, तो सबने देखा है। तो जामफल के 2-3 पत्तियां लेना है और उस पत्ती में से जो बीच में डांडी होती है उसको निकाल देना है। तो उन पत्तियों को पहले तो आप चबाओ ऐसे सुबह खाली पेट चबाने से आपको बिल्कुल चबाने के बाद में उसको थूक दो, उसका रस अंदर जाने दो। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये एक गिलास में गुनगुना पानी लेके उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल के आपको 2-3 घूंट पीना है। तो आपको सिर्फ सुबह और दोपहर और शाम को तीनों टाइम आपको लेना है और हमारी गारंटी है, ये ज़बरदस्त नुस्खा है। सभी भाइयों से अनुरोध है कि हमारे नुस्खे को ज़रूर देखें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स में हमें बताएं। धन्यवाद दोस्तों। अगर हमारा नुस्खा अच्छा लगा हो तो हमें बताएं।